अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे एक कुदरती मेडिसिन या वैक्सीनेशन जो कि बर्ड्स को बहुत सारी बीमारियों से महफूज रखती है। ये ना सिर्फ बर्ड्स के अंदर पैदा होने वाले बैक्टीरिया को ख़त्म करता है, इसके साथ साथ बर्ड्स को एक्टिव और हेल्दी बनाता है। दोस्तों, इस कुदरती चीज़ को हम लहसुन यानी कि गार्लिक कहते हैं। गार्लिक अपनी एंटीबैक्टीरियल खुसूसियात की वजह से बहुत मशहूर है। जब हम बर्ड्स पर एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स बर्ड्स पर पड़ते हैं। इसी वजह से हम गार्लिक को एज अ प्रोबायोटिक यूज़ करते हैं ताकि उन साइड इफ़ेक्ट्स को कम किया जा सके और ये बर्ड्स के इम्यून सिस्टम यानी कि क़ुव्वत मुदाफ़ियत को भी बहुत मजबूत बनाता है और पेट के कीड़ों को भी ख़त्म करता है। इसके साथ साथ ये बर्ड्स के फैट को कम करता है। इसी वजह से जिन बर्ड्स को चर्बी चढ़ जाती है उनको ये यूज़ कराया जाता है, और जब बर्ड्स को चर्बी नहीं होती तो वो सबसे अच्छा और ज़्यादा ब्रीड करते हैं। अब हम आपको बताएंगे गार्लिक को यूज़ कराने का तरीका। वैसे तो इसे बहुत सारे तरीक़ों से यूज़ करवाया जाता है, मगर ये तरीका सबसे बेहतर है। सबसे पहले एक लहसुन का जवा लें, उसके बाद उसको कूट लें और उसे पानी में भिगो दें। फिर पानी को हिलाकर उसे फ़िल्टर कर लें ताकि हमारे पास खालिस लहसुन का पानी आ जाए, और अपने बर्ड्स को ये पानी दें। हम इस पानी को महीने में 2 बार यूज़ करा सकते हैं। दोस्तों, हमें हमेशा अपने बर्ड्स को कुदरती चीज़ों की तरफ लाना चाहिए और बाहर की मेडिसिन्स को अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा भी बहुत सारी कुदरती चीज़ें हैं जो नेचुरली एंटीबायोटिक का काम करती हैं और बर्ड्स के क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बेहतर बनाती हैं। इस तरह की मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल देखते रहें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।